हेलो दोस्तों, ये जो आप मशीन देख पा रहे हैं ये मेरा हॉरिजॉन्टल मिलिंग मशीन है। अब इसे हम लोग हॉरिजॉन्टल मिलिंग मशीन कैसे करते हैं, कैसे पहचानेंगे कि मेरा हॉरिजॉन्टल मिलिंग मशीन है, तो हम लोग हमेशा इसका स्पिंडल और आर्बर को देखते हैं। अगर ये आर्बर मेरा हॉरिजॉन्टल रखा हुआ है मतलब इसमें कटर क्या लगेगा, हॉरिजॉन्टल ही लगेगा। तो इस मशीन को हम लोग क्या बोलेंगे, हॉरिजॉन्टल मिलिंग मशीन बोलेंगे।